मुझे आ घर बाहरी पारनी बोले घर बाहर पारनु सब झील कहते जे ताकू भल पुଅ दरकार मु के जन को संभाली तेरा जो हंसियाड़ा देखि पारंता मोटा यार फ्लेक्सिबिलिटी एतिको सारा पैसा खत्म हो जिवो। हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल मु संदीप मो चैनल आपण मान को पुणी थरे स्वागत जनाउछि केमिति अछन आपण माने मोर आशा आपण माने बहुत भलो थिबे। तो गाइस हमर आज बहुत दिन पर सीधा हाईवे रु मोटो ब्लॉग शूट होउछि एबे जिबा गोटे खतरनाक वाला ब्लॉग शूट करबा कारण ना मोर टिके पावरफुल मूड एबे ऑन हो जाय हम बाइक रो। तो लेट्स गो गाइस। ओ शिट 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 ओहो ओ भाई दादा भी नहीं करूँगी गाइज ये बेट के बाइक पावर चेक कले भाई खतरनाक वाला पावर अच्छी बट एबे टिके अल्प हो आसला बाइक पावर कारण ना आम बाइक फ्रंट टायर पूरा खत्म से जो भी आम ब्रेक मारूँ आमर हैंडल पूरा बबलिंग करूँ कारण ना आम टायर ग्रिप ही ना तो कैप्चर केमती कौन कर से रोड को तो सेटा बेसी प्रोब्लेम हो तो से आम ए बाहर गोटे इंपोर्टाट कम जोड़ा कि आम बाइक फ्रंट टायर आम बाइक आनला पर दिन ठू आम बाइक फ्रंट टायर के आड हो नाला एबे फास्ट टाइम आम बाइक फ्रंट टायर एबे आड हम तार प्राइस भी केते मु जानी आम पाखे जी पैसा अच्छी से पैसा टायर आड हो पार कि ना मु जानी बट एबे जीवा टायर शोरूम रे पचारिबा कि फ्रंट आम बाइक फ्रंट टायर केते टंका नौजी देन जदि आमर जी बजेट अच्छी से अनुसार हो गला देन एबे आड करदे तो फास्ट टाइम आम आम फ्रंट टायर आड कर बाइक रे तो केमिति कौन जाऊे चेक करनवा कारण ना एबे आम स्लो स्लो जाऊँ फ्रंट टायर ना जेहेतु रिटर्न कला बेलू भाई अलग प्रकार पावर फिल हम कारण ना टायर पूरा आड हो इंस्टॉल करनवा आम बाइक टायर भाई देख पार भाई मैंने डिसबालांस कर फ्रंट ब्रेक अप्लाई कले जेहेतु आम टायर ना तो आम बाइक सेमती तो किसी बड़ प्रोब्लेम ना बट यहीटा गोटे बड़ प्रोब्लेम मेजर इश्यू तो या टे सल्व करनवा लेट्स गो गाइज। एक्चुअली आमर लास्ट राइड जब थी से मत ओ ओ ओ ओ ओ भाई एम जानू ना कि पछरे गोटे खतरनाक वाला मेसीन आसूसी बोली भाई जानव ना गोटे मेसीन आम रखी बोली अलग प्रकार फिल ये दब ओ सीट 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 मेसीन भी काम दबनी जानू ओ भाई साहब एमनी कौन मुझे बाइक चलाऊँ मुझे भी जानी पार्नी गाइज आज पूरा पावरफुल मोड रे गोटे मोड थाए बाइक गोटे दी तीन मोड थाए गाइज तो आम पूरा पावरफुल मोड रे जोड़ा कि बाइक रे से मोड ना गाइज बर्तमान आम पहुंची गले अनुगुल MRF शोरूम रे। A few moments later गाइज फाइनाली आम बाइक टायर एबे आम हाथ रे चेक करि पारुंदी भाई मजा लागिवो मु आपन मानु गुटे इंपोर्टेंट जिंस एथरे देखौजी टायर रो मैन्युफैक्चर ईयर केमिति कोन देखिबे आपन कोड थिला तो गाइज आपन मान चेक करंतु लेखा है 02/2026 तो ए वर्षर टायर एतक अक्षर थी लास्ट 26 थी तो यहाँ है ईयर 26 लेखा मैंने 2026 टायर देन आम बाइक रे 110/70 रेडियल RMC तो ए चेक करूँ गाइज चेक कर नुआ यहाँ पुराना भाई आम बाइक टोटाल के खत्म हो देख पाती टायर जो गोटे गोटे गार देखा से गार टोटाल चार्ज ना पूरा चंदा हो सारा आम टायर देन बैग भी नुआ अच्छी ये भी नुआ हो बाइक आमर पूरा प्रीमियम हो जा आम टायर टे आड कर आम बाइक रे भाई मजा लगे
ସବୁଠୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା ହେଲା କି ଆପଣମାନେ ଯଦି ବାଇକ୍ରେ ଟାୟାର ଆଡ଼୍ କରୁଛନ୍ତି ଏବେ ଆମର 2026 ମାନେ 2026 ଇୟର୍ର ହିଁ ଟାୟାର ଆଡ଼୍ କରିବେ। ଗାଇଜ୍ ମୁଁ ଏଠି ମିନିମମ୍ 20-30 ମିନିଟ୍ ହେଲାଣି ଅପେକ୍ଷା କରିଛି ଆମର ଟାୟାର ଆଡ଼୍ ହେଇପାରୁନି କାରଣ ନା କେତେ ସାରା ବାଇକ୍ରେ ଟାୟାର ଆଡ଼୍ ହେଉଛି ଆପଣମାନେ ଚେକ୍ କରିପାରୁଛନ୍ତି। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଚେକ୍ କରନ୍ତୁ ଆମେ ତ ଫାଇନାଲ୍ କରିଥିଲେ ଫୋନ୍ ଆଣିବା ବୋଲି ବଟ୍ ଫୋନ୍ ଆଣିବା ପୂର୍ବରୁ ଏଇଭଳିଆ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ରେ ଆମେ ଫସି ଯାଉଛନ୍ତି ମୁଣ୍ଡ ଖରାପ ଭାଇ 3500 ଖତମ ହେଇଗଲା ଏଇଠି ଆମର ମୁଣ୍ଡ ଖରାପ ପୁରା ଗାଇଜ୍। ଏବେ ଟିକେ ଆମ ଟାୟାରର ଫ୍ଲେକ୍ସିବିଲିଟି ଟିକେ ଚେକ୍ କରିବା ଭାଇ ମାନେ ଗୋଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଆସୁନି 2-3ଟା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ପଳେଇ ଆସୁଛି ଗାଇଜ୍। ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଆମ ଟାୟାରର ଫ୍ଲେକ୍ସିବିଲିଟି ଭାଇ ମଜା ଲାଗୁଛି। ଦେନ୍ ଏବେ ଆମର ଏତିକି ସାରା ପଇସା ଖତମ ହେଇଯିବ। ଗାଇଜ୍ ଏବେ ଟିକେ ଚେକ୍ କରନ୍ତୁ ଆମ ବାଇକ୍ରେ ଟାୟାର କେଉଁ ଟାଇପ୍ର ଆଡ଼୍ ହେଉଛି। ବ୍ୟାକ୍ ସେକ୍ସନ୍ର ଟାୟାର ତ ଆଡ଼୍ କରିବା ପାଇଁ ପୁରା ଆରାମସେ ଇଜି ହେଇଯାଉଥିଲା ବଟ୍ ଫ୍ରଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ର ଟାୟାର ଆଡ଼୍ କରିବା ପାଇଁ ବହୁତ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଆସେ। ତ ମୁଁ ତ ମୋ ଲାଇଫ୍ରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ଆଜି ଫ୍ରଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ ଟାୟାର ଆଡ଼୍ କରୁଛି କାରଣ ନା ଆମେ ବାଇକ୍ କିଣିଲା ପରଦିନଠୁ ଆମର ଗୋଟେ ହିଁ ଟାୟାର ଲାଗିଥିଲା। ଏବେ ନୂଆ ଚେଞ୍ଜ ହେଉଛି ଆମେ ଦୁଇଟା ଯାକ ସେମ୍ ଭେରିଏଣ୍ଟର ଟାୟାର ଲଗାଇଲେ ପଛଟା ହେଲା MRF ଫ୍ରଣ୍ଟ ବି ହେଲା MRF। କ'ଣ ପାଇଁ ନା ଯଦି ଆମେ ଫ୍ରଣ୍ଟ ଲଗାଉଛନ୍ତି ଆପୋଲୋ ଦେନ୍ ବ୍ୟାକ୍ ସେକ୍ସନ୍ ଲଗାଉଛନ୍ତି MRF ଟିକେ ଡିଷ୍ଟର୍ବାନ୍ସ ହେଇପାରେ ଗ୍ରିପ୍ରେ। ଆପୋଲୋ ବ୍ରାଣ୍ଡର ଗ୍ରିପ୍ ଅଲଗା ଦେନ୍ MRF ବ୍ରାଣ୍ଡର ଗ୍ରିପ୍ ଅଲଗା ତାର ମେଟେରିଆଲ୍ ବି ଅଲଗା ଟାୟାର ତିଆରି ହେବାର ତ ସେମ୍ ଭେରିଏଣ୍ଟର ଟାୟାର ଆଡ଼୍ କଲେ ବାଇକ୍ରେ ପରଫେକ୍ଟ ରହେ। ଆପଣମାନେ ତ କେବେ ଦେଖିନଥିବେ କି ଏଇଭଳିଆ ମେସିନ୍ ଗୋଟେ ଆସିବ ଆଗ ଦେନ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ହେବ ଗାଡ଼ି ତାପରେ ଆଡ଼୍ ହେବ ଆମର ଟାୟାର। 2000 years later. ଗାଇଜ୍ ଆମେ ଦିନ ବେଳୁ ଆସିଥିଲେ ଏବେ ରାତି ହେଇସାରିଲାଣି ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଆମର ଟାୟାର ଖୋଲା ଗଲା ଦେନ୍ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇଦେବି ଏବେ କେମିତି କ'ଣ ଆଡ଼୍ ହେଉଛି ଚେକ୍ କଲେ ଭାଇ ମେସିନ୍ରେ କେଉଁ ଟାଇପ୍ର ଆମର ଆଡ଼୍ ହେଉଛି ଦେଖିପାରିଲେ। ସରି ରିମୁଭ୍ ହେଉଛି ପୁରୁଣା ଟାୟାରଟା ଆମର। फाइनाली आमर ए टायर आड होगला मो बाइक रे बट मु थरे भी हेले राइड करिनी तो देखिवा केमिति कोन काम करू जे हमरो बाइक रो टायर पूरा एयर प्रेशर फुल। ओहो हो ओ एबे आसला मजा देखिरे कोला ब्रेकिंग अप्लाई हो जी आगो हल्ले दउथला एबे पूरा जोड़ी कहबो हेडी रखु गाड़ी। ओ सीट भाई आगे कौन होता ना आम जो टायर नाला मुझे ब्रेक मारे हैंडल एमती हल्ले दूसरा कारण ना तार ग्रिप ही नाला बट ए ओ भाई मौसम मौसम आसीगला गाइज ए टायर रे। The next day. गाइज काली आम बाइक आम टायर आड करके आसले बट स्टिल राति होगा जेहेतु मुझे देखी पारे जे आम टायर आड हो तो गाइज चेक करूँ टे आम बाइक टायर कौ टाइप आड हो। फास्ट कथा यार प्राइस आप जानी ना यार प्राइस है मिनिमम टाटे पकई गाड़ी देखुन काली टायर गोटे आड कर पैसा मागुलु किस्ती आनी जाऊ केते नेखा 700 ना मास कोड दबु बोले बौ दबो खाली बौ दब आउ के दबो हां हां पैसा मोड़ अछि कैच पकेलु तो थाता गाड़ी थया दे आउ किन चले बजे गाड़ी चलानी तो हेतु तो मुई आउ आज पर घर बाहरी पारु मुई आउ घर बाहरी पारनु बोले क्या हम घर बाहर करनु सब बुझियो कहउती जे ताकू भलो पो दरकार मु के जण को संभाळी तेरा जो हंसियाड़ा हाँ कौन हला हाँ बहुत ठिया है जेडे नाइ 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 हेन किन हला जे हबनी हबनी ओहो अच्छा कौन हला कहीं कौन बापा तो फोन करते कहले बौठू पैसा नहीं चीनी आनब आ कौन ये चीनी कौन मन डरीगला कौन हला कीरा हला दीदी
କେମିତି ନାହିଁ ମୁଁ ଗୋଟେ ଫୋନ୍ ଆଇଲା ଆଉ କ'ଣ ଏମିତି କହିବୁ ଆଉ କୋଉଦିନ କହିବୁ ଆଉ କୋଉଦିନ କହିବୁ।